अरे शिट मैंने क्यों डाल दिया बिना देखे मेरे पास था ही। ये मनी मनी आप कहाँ चले? मैंने पी ये नहीं ब्लू चला यार अंदर। ब्लू ब्लू ये मैंने पी चाहिए मैंने ये चला वो यार ब्लू चला मेरी चांस है ये फेंको ना ग्रीन वाला ग्रीन कलर देखो ये बस फेंको सेम देना फेंक और फेंको ये सब फेंकना फेंक और फेंको हाथ उठाओ इनको देना ही काट ये है तो ग्रीन है चलो बस सही बस काम जब तक खत्म नहीं होता तब तक दिखेगा नहीं देखो एक फेंकोगी तो उन्हें बोलना नहीं तो ये बात खतरनाक है इससे जब होगा इसको हम फेंकेंगे सबके काट लेंगे सब करेंगे इक्वली बांट अगर आप समझे उन्होंने ना फेंकते तो आपको नहीं क्यों वो नहीं वो फेंको काट दे वो काट दे नहीं चुप चुप हमें दिखाओ हम बताएंगे आप फेंक दिया उसने फाइव डाल दे तुम एक साथ दो डाल सकते हां डाल दो नहीं नहीं डाल सकते अगर बस ये बात ये है वो नहीं है वो फेंक ही रहता है वो तो कम है उससे थोड़ा चलो जल्दी चलो ब्लू अच्छा ग्रीन ही फेंक सकते हैं एक उठा दो हमसे भाई उठाइए तुमने एक उठाया मेरे पास नहीं है नहीं बस फेंको सकते कितना है ए एग्री हां टाइम कुछ कर रहा है वो धीरे धीरे देखेंगे उसके बाद ग्रीन नहीं है नहीं है ग्रीन तो उठाओ ठीक है हां अभी नहीं है ये क्या मतलब